चलो चलते रहो भाई, चलते रहो। कंफर्टेबल एकदम मजे थे। I'm fine. Wow. Amazing. बहुत मजा आ रहा है। See the height in which we are flying. बिल्कुल बिल्कुल भैया, एकदम कंफर्टेबल, बहुत मजा आ रहा है। थैंक यू। ये है हमारे पायलट, इनका नाम है विक्कू। लैंडिंग साइट भैया कहाँ पे? इस पहाड़ी के उधर है। लैंडिंग नीचे, काफी नीचे है। ओके, देयर इज अ लैंडिंग साइट व्हिच इज फार बिहाइंड। यहाँ से नजर भी नहीं आ रही है, हम इतनी ऊपर है इस वक्त। भैया मैं हूँ दिल्ली से। दिल्ली, हाँ। मेरी मासी हिमाचल में रहती है, वो पालमपुर आए हुए थे। उन्होंने ही बताया कि यहाँ पैराग्लाइडिंग होती है। प्लान नहीं था, लेकिन यहाँ देख के मन कर गया। हाईएस्ट इन दी वर्ल्ड, सेकंड। ओके, एशिया का नंबर 1। ऑलमोस्ट हमें 3 मिनट हो गया फ्लाई करते हुए। अप्रॉक्सीमेट डिस्टेंस वुड बी अराउंड 15 to 20 मिनट्स। इट्स एन ऑसम अमेजिंग फीलिंग, बहुत मजा आ रहा है। ठंड है थोड़ी, बिकॉज आई वॉज नॉट श्योर इतनी ठंड होगी, पर इट्स ओके। सन बिल्कुल आंखों में पड़ रहा है, इसलिए मैं आंखें नहीं खोल पा रहा प्रॉपर्ली।
लोकल है भैया यहीं के? हिमाचली हैं आप? आज ही आया हूँ। नहीं हो गए, हमें हो गए 3-4 दिन हो गए। कहाँ है? पालमपुर में है ना, वृंदावन में। ओके भैया बता रहे हैं अभी यहाँ धुंध है, नहीं तो पालमपुर पूरे अच्छे से दिखता है यहाँ पे। यू कैन सी कितना फॉग है यहाँ। हाँ ठीक है।